देश और दुनिया की तमाम खबरों से रूबरू रहने के लिए बने रहिए खबर समय जगत के साथ। पहली बारिश में खुली शहर की पोल। खंडवा नगर वासियों सहित जिले के किसानों को लंबे समय से अच्छी बारिश होने का इंतजार था, लेकिन जब आज शुक्रवार को दोपहर लगभग 3 बजे बारिश हुई तो खंडवा नगर निगम की बारिश पूर्व कराई गई नालों की सफाई व्यवस्था की पोल खुल गई। थोड़ी ही बरसात में नालियों और नालों में उफान आ गया। गंदा पानी नालियों से निकलकर रोडों पर बहने लगा। वहीं शहर में रेलवे ओवरब्रिज के नहीं बनने के कारण लोगों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। आए दिन 3 पुलिया पर वाहन बारिश के दौरान गिर रहे हैं। अभी कुछ ही दिन पहले एक बड़ा हादसा होते होते बच गया। खंडवा से खबर समय जगत के लिए कैमरामैन भवानी प्रसाद शर्मा के साथ ब्यूरो चीफ दीपक चावरे की रिपोर्ट। मैं शुभकामना देता हूँ समय जगत को, समय जगत के परिवार को पुनः शुभकामना देता हूँ कि जनता के बीच में आप जाए, जनता की विश्वसनीयता के साथ और जनता की बातों को जनता के बीच में दिखाएं। निश्चित रूप से एक बहुत बड़ी कड़ी और आप और जनता के बीच में कड़ी साबित होगी। धन्यवाद। बहुत प्रसन्नता की बात है कि समय जगत समूह वेब पोर्टल शुरू कर चुका है और बहुत जल्दी चैनल शुरू करने जा रहा है। हम उनको बहुत बहुत बधाई देते हैं। जिस तरह वो प्रिंट मीडिया के जरिए जनता तक सही जानकारी, सही सूचना पहुंचाते रहें, जन जागरण करते रहें, उसी तरह उनका चैनल भी सफल हो, उनका वेब पोर्टल भी सफल हो और जन जागरण के काम में आगे बढ़ता रहे। देश और दुनिया की तमाम खबरों से रूबरू रहने के लिए बने रहिए खबर समय जगत के साथ।